ପୋଲିସର ମାଡ଼ ପ୍ରତିବାଦରେ ଆଜି ନୀଳଗିରିର ଦୁଇ ଓକିଲ ସଂଘ ପକ୍ଷରୁ କାର୍ଯ୍ୟବନ୍ଦ ଆନ୍ଦୋଳନ କରାଯାଇଛି। ଯେଉଁ ଯେଭଳି ଭାବେ ଗତ କିଛି ଦିନ ପୂର୍ବରୁ ଯେଉଁ ସର ପୋଲିସ ଏବଂ ନୟାପଲ୍ଲୀ ପୋଲିସ ସର ବାର୍ ଆସୋସିଏସନର ଜଣେ ଓକିଲଙ୍କୁ ଦୁର୍ବ୍ୟବହାର ପ୍ରଦର୍ଶନ ତା ସହିତ ମାଡ଼ ହୋଇଥିଲା, ତାର ପ୍ରତିବାଦରେ ଆଜି ନୀଳଗିରିର ଦୁଇ ଓକିଲ ସଂଘ ଯେଉଁ ଦେଖୁଛନ୍ତି ଯେଉଁ ଦେୱାନୀ ଏବଂ ଫୌଜଦାରୀ ଦୁଇ ଓକିଲ ସଂଘ ପକ୍ଷରୁ କାର୍ଯ୍ୟବନ୍ଦ ଆନ୍ଦୋଳନ କରାଯାଇଛି। ଆମ ସହିତ ସିଧା ସହ ଆଲୋଚନା କରିବା ଯେଉଁ ଦିନକୁ ଦିନ ଓଡ଼ିଶା ପୋଲିସ ଯେଉଁ ବର୍ବର କାଣ୍ଡ ଯେଉଁ କଟୁଛି, କିଛି ଦିନ ପୂର୍ବରୁ ସାମ୍ବାଦିକଙ୍କୁ ମଧ୍ୟ ଆକ୍ରମଣ କରାଯାଇଥିଲା, ଆଜି ତାର ପାଳି ଆପଣଙ୍କର ପଡ଼ିଛି, କ'ଣ କହିବେ? ଏଟାକୁ ଆମେ ନିନ୍ଦା କରୁଛୁ, ଦୃଢ଼ ଭାବେ ନିନ୍ଦା କରୁଛୁ, ଆଉ ଏଥିରେ କଠୋର କାର୍ଯ୍ୟାନୁଷ୍ଠାନ ଗ୍ରହଣ କରାଯାଉ ଏଥିରେ ଓକିଲ ସଂଘ ତରଫରୁ ଦାବି କରୁଛୁ। ଏଟା କ'ଣ ଥିଲା ଘଟଣା ସେଦିନ କହିଲେ? ଘଟଣା 4-7 ଭିତରେ ଯେଉଁ ଧୀରେନ୍ଦ୍ର ଦାସ ଆଡ଼ଭୋକେଟ୍ ସୋର ବାର୍ ଆସୋସିଏସନ୍ର ସିଏ ଯେଉଁ ଘର ଭଡ଼ା ନେଇକି ରହିଥିଲେ, ସେ ଘର ଭଡ଼ା ଯେଉଁ ଘରର ମାଲିକ ତା ପୁଅ ତାଙ୍କ ଉପରେ 498A/4TP Act ମକଦ୍ଦମା ଅଛି ନୂଆପଲ୍ଲୀ ଥାନାରେ। କିନ୍ତୁ ସିଏ ଆସିଲେ ସୋର ନୂଆପଲ୍ଲୀ ପୋଲିସ, ସୋର ପୋଲିସ ଆଉ ଜଣେ ସ୍ତ୍ରୀ ଲୋକ ଜଣେ ଆସି କହିଲେ ଗେଟ୍ ଖୋଲ, ସେ କହିଲେ ମୁଁ ଗେଟ୍ ଖୋଲିମି, ମୁଁ ତ ଘୋଡ଼ା ଦ୍ୱାରା କାହିଁକି ଗେଟ୍ ଖୋଲିମି, ନାଇଁ ଆମେ ସର୍ଚ୍ଚ କରିବୁ। ତାପରେ ସିଏ କ'ଣ ହ୍ୟାକ୍ସରେ କାଟିଲେ, କାଟିକି ଯାଇକି ପ୍ରଥମେ କ'ଣ ଯେଉଁ ଘର ମାଲିକ ଯେଉଁଠି ଥାଏ ତା ପଛପଟେ ଘର ସେକୁ ନ ଯାଇକି ଆଗ ଏଇ ଓକିଲ ଗଲେ ତାଙ୍କ ସ୍ତ୍ରୀ ପିଲା ଆଗରେ ମାଡ଼ ଦେଲେ, ମାଡ଼ ଦେଲେ କ'ଣ ତୁ ଶଳା ବେଶୀ ଦେଖେଇଉଛୁ, ତୁ ଇଏ କରୁଛୁ, ଓକିଲ ଯେଉଁ ଦେଉଛୁ ବେଶୀ ଇଏ କରୁଛୁ। ସେ ସବୁ ମାଡ଼ ଦେଇସାରିଲା ପରେ ପୁଣି ତାକୁ ଜବରଦସ୍ତି ଥାନାକୁ, ତା ପୁଅକୁ, ତାକୁ ବାପକୁ, ପୁଅକୁ ନେଇ ଆସିଲେ ନୀଳ ସୋର ଥାନାକୁ। କେତେବେଳେ ରାତି 4:33 4:33 ଆସିକି ସୋର ଥାନାରେ ପହଞ୍ଚିଲେ, ସେଠି ପୁଣି ଜଣେ ଏଏସ୍ଆଇ ତାକୁ ଗୋଟେ ଚାପୁଡ଼ ମାରିଲେ ତା ପୁଅ ଆଗରେ, ସେନ୍ସଲେସ୍ ହେଇ ପଡ଼ିଲା। ସେ ପଡ଼ିଲା ପରେ ଖବର ପାଇକି ସୋର ସୋର ବାର୍ ଆସୋସିଏସନ୍ର ପ୍ରେସିଡେଣ୍ଟ ସେକ୍ରେଟାରୀ ମେମ୍ବର୍ସ ମାନେ ପହଞ୍ଚିଲେ, ସେମାନେ ଆଇଏସି କି ପଚାରିଲେ ଯେ କ'ଣ ପାଇଁ ଏଇଟା ତାକୁ, ତାଙ୍କର ଦୋଷ କ'ଣ ନା କିଛି ଦୋଷ ନାହିଁ ଆଜ୍ଞା, ନେଇଯାଆନ୍ତୁ ତ କାହିଁକି ଆମେ ନେଇକି ଯିବା। ସେତେବେଳେ ସେଇ ଯେଉଁ ଲୋକ ଯିଏ ଆମେ ଯାହାକୁ ସନ୍ଦେହ କରୁଛୁ, ସେ ଜଣେ ସ୍ତ୍ରୀ ଲୋକ ନୟାପଲ୍ଲୀରୁ ଆସିଥିଲା, ସିଏ ତାକୁ ଯାଇଛେ ତା ଦୁର୍ବ୍ୟବହାର, ଶଳା ଓକିଲ ମୁଁ ଦେଖିନେମି, ଭୁବନେଶ୍ୱର ଗଲେ ମୁଁ ଦେଖିନେମି, ଏହା କରିଦେମି ସେୟା କରିଦେମି, ସିଏ କୁଆଡ଼େ ଯାଇଛେ ତା, ସେମାନେ ପ୍ରତିବାଦ କଲେ। ଆଇଏସି କହିଲେ ସିଏ କିଏ, ସିଏ କାହିଁକି ଆମକୁ ଏଭଳିଆ ପ୍ରତିବାଦ, ଇଏ ଭଳିଆ ଅଶ୍ଳୀଳ ଭାଷାରେ ଗାଳି ଦେଉଛୁ, ଇଏ କରୁଛୁ, ଆପଣ କାହିଁକି କହିଲା କିଛି ବୁଝନ୍ତୁନି, ଇଏ କରନ୍ତୁନି, ନାଇଁ ଆପଣ ତା ଆଗରେ କେସ୍ କଲେ, ଆପଣ ଇଏ କଲେ ନା, ମୁଁ କ'ଣ ବାଧ୍ୟ କେସ୍ କରିବାକୁ? ସେଇଠୁ ସେ ଏ କଥା କଲେ ନାହିଁ, କଲା ପରେ ସେଇଠୁ କହିଲେ ଆପଣ ତାଙ୍କୁ ନେଇଯାଆନ୍ତୁ। ସେ ସେଇଠୁ ଆମେ ସ୍ୱର ବାରଶହ ଦାବି ହେଲା, ଯଦି ତାଙ୍କ ନାଁରେ ଧୀରେନ୍ଦ୍ର ନାଶ କେସ୍ ଅଛି ଆମେ ପ୍ରତିବାଦ କରୁନୁ, ତାଙ୍କୁ କେସ୍ ଫ୍ରଡ଼ା କରନ୍ତୁ, ଏହା କରନ୍ତୁ, ନା ନା ତାଙ୍କ ନାଁରେ କିଛି କେସ୍ ନାହିଁ। ତାପରେ ସେ ସେଇଠୁ ତାଙ୍କୁ କଲେ ମୋତେ ମେଡ଼ିକାଲ ଟେଷ୍ଟ କର, ଏହା କର, ସେଇଠୁ ସେ ଅତି ବାଧ୍ୟ କଲେ ତାଙ୍କୁ ନେଇକି ଆସିଲେ। ଆପରେ କୌଣସି ସେମାନେ ସ୍ୱର ବାର୍ ଆସୋସିଏସନ୍ ତରଫରୁ ବିଭିନ୍ନ ବାଲେଶ୍ୱର ବାର୍ ଆସୋସିଏସନ୍ ମିଳିତ, ଇଏ ନୀଳଗିରି ବାର୍ ଆସୋସିଏସନ୍, ଜଳେଶ୍ୱର ବାର୍ ଆସୋସିଏସନ୍, ଆମେ ସମସ୍ତେ ମିଶିକି ଏସ୍ପିକି ଦେଖା କଲେ, DIGଙ୍କ ଦେଖା କଲେ, ଆଗେ ଥାମା ବୁଝିବା, ଆମେ କାର୍ଯ୍ୟାନୁଷ୍ଠାନ ଗ୍ରହଣ କରୁଛୁ, ଆପଣମାନେ ଇଏ କରୁଛୁ, ଖାଲି ଗୋଟେ ଟ୍ରାନ୍ସଫର୍ କରିଦେଇକି IAC କି କନ୍ସର୍ଣ୍ଣ ASIକି ଟ୍ରାନ୍ସଫର୍ କରିଦେଇ ନୂଆପଲ୍ଲୀ ପୋଲିସ ଥାନା ଉପରେ କିଛି ଆକ୍ସନ୍ ନିଆଯାଇନି, ସେ ଏଏସ୍ଆଇଙ୍କ ଇଏରେ ଏଗେନ୍ଷ୍ଟରେ ଏହା କରିଦେଇ ଧୀରେ ବସିଯାଇଛନ୍ତି। ତେଣୁ ଆମେ ବର୍ତ୍ତମାନ ଦାବି କରୁଛୁ, ବର୍ତ୍ତମାନ ଷ୍ଟିଅରିଂ କମିଟି ତରଫରୁ ଦାବି ହୋଇଛି ଯେ ଯେଉଁମାନେ ଏରିଂ ପୋଲିସ ଅଫିସର ଯେଉଁମାନେ ଏଥିରେ ତାଙ୍କୁ ମାଡ଼ ଦେଇଛନ୍ତି, ଟର୍ଚର୍ କରିଛନ୍ତି, ବେଆଇନ କାର୍ଯ୍ୟ କରିଛନ୍ତି, ତାଙ୍କ ବିରୁଦ୍ଧରେ କଠୋର କାର୍ଯ୍ୟାନୁଷ୍ଠାନ ଗ୍ରହଣ କରାଯାଉ, ନକଲା ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଯେତେ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ନ ହୋଇଛି ଆନ୍ଦୋଳନ ବନ୍ଦ ହେବ ନାହିଁ, ଏଇଟା ମିଳିତ ଦାବି। ଆମେ ଶୁଣୁଥିଲେ ଯେଉଁ ଆପଣମାନେ ଜନସାଧାରଣଙ୍କୁ ନ୍ୟାୟ ଦେଉଛନ୍ତି, କିନ୍ତୁ ଆପଣ ଆଜି ଆକ୍ରୋଶର ଶିକାର ହେବାକୁ ପଡ଼ୁଛି, କ'ଣ ରହୁଛି ଘଟଣା, କାହିଁକି ରହୁଛନ୍ତି? ପୋଲିସମାନଙ୍କର ମାତ୍ରାଧିକ କାର୍ଯ୍ୟାନୁଷ୍ଠାନ ହେଉଛି, ଯାହା ଦେଖାଯାଉଛି ଯେ ପୋଲିସ ସାଧାରଣ ଗୋଟେ ଗୋଟେ 498 କେସ୍ରେ ଏଇଟା ହେଉଛି ଘଟଣା, ସାଧାରଣ ଲୋକ ଯେତେବେଳେ ଗୋଟେ 498 କେସ୍ ନେଇକି ଯାଉଛି ସେଠି ପୋଲିସକି ଖୁସାମତ କଲା ପରେ ବି ବିନା ପଇସାରେ ସିଏ ଯାଉନାହିଁ, ଅଥଚ ଏଇଠି ଦେଖନ୍ତୁ ଯେ କେଉଁ ପ୍ରକାର ପୋଲିସ ପ୍ରଭାବିତ ହେଇଛି, ଜଣେ ଓକିଲ ଯିଏକି ସେ କେସ୍ରେ କୌଣସି ମତେ ସଂଶ୍ଲିଷ୍ଟ ନୁହେଁ, କେବଳ ସେଇ ଲୋକ ଘରେ ସିଏ ଭଡ଼ା ନେଇକି ଅଛି, ଏଇଟା ହେଉଛି ତା'ର ଦୋଷ, ତାକୁ ଯେଉଁ ମାଡ଼ ମରାଗଲା ତା ଫ୍ୟାମିଲି ଆଗରେ ତା ଘରେ, ଏଇଟା ସାଧାରଣ କ୍ଷେତ୍ରରେ ଦେଖାଯାଉନାହିଁ। ତେଣୁ ନିଶ୍ଚିତ ଭାବେ ଏଇ ଯେଉଁ ପୋଲିସମାନେ ଆଇଦର ରାଜନୈତିକ ଦଳ ଦ୍ୱାରା ପ୍ରଭାବିତ ହୋଇଥାନ୍ତୁ ବା ପଇସା ଦ୍ୱାରା ପ୍ରଭାବିତ ହୋଇକି ଏଇଟା କରିଛନ୍ତି, ଏଇଟା ସମ୍ପୂର୍ଣ୍ଣ ଅନ୍ୟାୟ, ଏଇଟା ସମାଜ ବିରୋଧୀ କାର୍ଯ୍ୟ ମଧ୍ୟ। ଆଉ ଗୋଟିଏ କଥା ଆପଣଙ୍କର ମନେଥିବ, ସୁପ୍ରିମକୋର୍ଟ କହିଥିଲେ ତାଙ୍କ ଗାଇଡ଼ଲାଇନରେ 498 କେସ୍ରେ ପ୍ରଥମେ କୋର୍ଟ ଥାନାକୁ ଡାକିକି ଲୋକମାନଙ୍କ ଭିତରେ ସମାଧାନ ପାଇଁ ଚେଷ୍ଟା କରିବ, ପୋଲିସ ସେଟା ନ କରିକି ଅଯଥାରେ ଜଣେ ଓକିଲଙ୍କୁ ଯିଏକି ସେଥିରେ ସଂଶ୍ଲିଷ୍ଟ ନୁହନ୍ତି ତାଙ୍କୁ ମାଡ଼ ମାରୁଛନ୍ତି। ହେଲେ ଏଇ ପ୍ରକାର ଯଦି ଓକିଲ ଉପରେ ଅତ୍ୟାଚାର ହୁଏ ତାହେଲେ ସାଧାରଣ ଲୋକମାନେ କ'ଣ ପୋଲିସ ପାଖରୁ ନ୍ୟାୟ ପାଇବେ? ସେଇ ଦୃଷ୍ଟିରୁ ଏଇଟାର
स्थायी समाधान न होगा पर्यंत एवं जो ऑफिसर माने ये दुर्नीतिग्रस्त कार्य करिसेंति सेमानक उपरे कठोर कार्यानुष्ठान ग्रहण न होगा पर्यंत आमे बालेश्वर बार आउ समस्त जिल्लार समस्त बार एसोसिएशन कर निष्पत्ति क्रमे आमे आसंता सोमवार पर्यंत कार्यबंद आंदोलन जारी रखिचु एवं आ परे भी जदि किछि कार्यानुष्ठान न हुए एटा समग्र राज्य रे केमिति आंदोलन हबो तापाई चेष्टा चलैछु। तो से जन वरिष्ठ वकिल थे तो पुलिस डाक थाना को पचराज कर पाता कि कांड को आप जो वरिष्ठ कम देखुं से पुलिस ताकू से प्रकार किसी देखे ना जो नयापल्ली पुलिस आसी नयापल्ली पुलिस तार कौन जे देहरे पुलिस यूनिट ना मान तार ड्रेस ना बिना ड्रेस सी आसी से प्रवर्तई स्वर पुलिस को एवं स्वर पुलिस जो बर्बरचित आक्रमण होती ये आम धीरेन्द्र बाबू उपरे आपण आश्चर्य भावे कही भाई तू कि पुलिस ना कि उकिल कौन पाई तू भुजाखिया उकिल ना चणाखिया उकिल ताकू ए प्रकार कही तू लाइसेंस तो कैनसल करदेमी जाना ना ए प्रकार भी कही कह बाबू लाइसेंस मोर कौन चेंज करेंगे से पता मत कहतु कौन कहलु शाला कहीकि पिटी एवं सी सेन्सलेस पानी ये प्रकार ढाली माने गोटे उकिल जे कि भारत बर्षर समस्त मान आसन सर्वोच्च स्थान पाई समस्त को न्याय प्रदान कर समस्त को न्याय प्रदान कर पुलिस यही प्रकार बर्बरचित भावे आक्रमण कर आक्रमण प्रतिवाद रे आमर बालेश्वर जे जिलार जो बालेश्वर बार रो गोटे स्टीयरिंग कमिटी होती आम जलेश्वर ठारू नीलगिर एवं बस्ता एवं नीलगिरी एवं समस्त को लेकिन गोटे स्टीयरिंग कमिटी होती से स्टीयरिंग कमिटी अनुसार आज बालेश्वर जलेश्वर बस्ता सहित स्वर बर्तमान बंद रही तीन दिन आम कर सारापर आज का सोमवार तीन दिन कर सारापर आसंता मंगलवार दिन आम बैठक बस बैठक बसला माने आगामी भविष्य कौन तार कार्यनीति रणनीति प्रस्तुत करा जिवो से बाबदर आम करवा दृढ़तर करने जत दिन पर्यंत जो पुलिस ऑफिसर माने जो पुलिस कनेस्टेबल जो पुलिस ऑफिसर एम को से ट्रांसफर कर देखते आम एसपी की कहला ट्रांसफर करतीक जो करें सन्तुष्ट नुहे से बहिष्कार दबी हो एवं ठीक भावे जदि से एक्शन न निया जाए सात दिन पर्यंत आम आंदोलन चालू रही जो शुणुते जो अभोग होता बहिष्कार दाबी कर दिनक दिन ओडिशा पुलिस उग्र रूप धारण कराय जनसाधारण को न्याय देवा प्रतिभा दुर्व्यवहार कर देखते आप जो युवक देखो मुझे करुणाकर स्वाई नीलगिरी बार एसोसिएशन भाइस प्रेसिडेंट यहाँ गोटे दुखद घटना बारंबार आम सब देखिआसु टीवी देखिआसु प्रत्येक वर्ष प्राय वर्ष वर्ष से छाड़ ना से पुलिस बाबू पुलिस वाला से भावती हाथ में जेहेतु रही आईनटा बांधार क्षमता पिटार क्षमता से जाणी ना बांधापी के कौ समय बंधा जाए कौ समय माड़ दि जाए से आईन को से नईकिंग इच्छा मुताबक कार्यक्रम से करोर जो घटना होती चार सात 2021 मसीह जे आम जो सिनियर आडभकेट स्वर भाई स्वर से बाबद किसी न जाणी पुलिस कार्यानुषान ग्रहण कला जदि विरुद्ध किसी केस होता से किसी दोषी होते हैं विरुद्ध कार्यानुषान ग्रहण करते आम जानी था से दोषी होती विरुद्ध पुलिस ग्रहण कला किंतु ये जो भाया बर्बर कांड ग्रहण कला से घटना को भारत ओडिशा भारत सारा कौन सी साधारण लोक सहजरे ग्रहण कर पारना आमर सरकार ये दाबी रही विरुद्ध एमती किसी कार्यानुषान ग्रहण कर तो से पुलिस भाई समग्र तो पुलिस नुहे जो किसी पुलिस भाई मैंने काराहित ही अन्न द्वारा यह भाया कार्यानुषान ग्रहण करुद्ध एमती किसी कार्यानुषान ग्रहण कर जीवन सारा आडभकेट मान विरुद्ध भूल कार्यानुषान ग्रहण कला बेलू शहे थर चिंता करेंगे साधारण जन साधारण आम मान प्रति आम मान आम निज प्रति डिमांड हो आम आडभकेट मान प्रति जो सम्मान अच्छे आडभकेट रूल्स आक्ट अच्छी साधारण आडभकेट मान बांधा दे पार्बना इनक्वारी करपर जदि तार आसे प्राइम फेस आसे विरुद्ध कार्यानुषान ग्रहण हो से किसी फलो करना इच्छा मुताबक हाथ क्षमता रहा से करते तेना आमर यही मुख्य डिमांड रही सरकार पुलिस वाला मानक एमती गोटे कार्यानुषान ग्रहण कर आखिदृशिया
जे सेमाने जेमिति आउ आडवोकेट मानक विरुद्ध रे कार्यनाष्ट्रण ग्रहण कालगु हजार थोर चिंता करबे एतिके हमर डिमांड होउछ। सुनतले जो आज जो कार्य बन्द आंदोलन करचन्ति जनसाधारण मध्ये प्रभावित होइतिबे वास्तविक पुलिस रो काम होउछि समाज रे शांति श्रृंखला रक्षा करबा एवं लोकंकु न्याय प्रदान करबा। फौजदारी कार्यविधि आईन तांकु जेतिक जेति क्षमता ताठारु से अधिक क्षमता व्यवहार करचन्ति जहाँ फल आज समाज रे विशृंखला एवं आईन विपर्यस्त होती जो मैंने आईन रक्षा करा लोक से बर्तन आईन टाक निज हाथ को लेकिन बेआईन भाव में साधारण लोक साधारण जनता पिटापिटी कर पुलिस स्वर में जो घटना घटला संपृक्त आईनजीवी से घटना संपृक्त नुहत नाम कौन प्रकार फौजदारी मकदमा ना कि बेआईन भाव में पुलिस गिरफ्त कला माड़ मारला दुर्व्यवहार कला जहाँकि समग्र वकिल समाज वर्तमान प्रतिवाद केवल बालेश्वर जिले में नुहे बर्तमान राज्यव्यापी आंदोलन करने आम बर्तमान समस्त वकिल समाज को नवेदन करूँ जनसाधारण आमको ये सहयोग करने नवेदन करुच्छ। तो किसी दिन पूर्व जो पुलिस कथा कौन किसी दिन पूर्व सांबादिक केन्द्रापड़ा में सांबादिक आक्रमण करते कि आज पर्यटन तार कौन कार्यानुषान निगला आपण मैं जो आंदोलन करुँचुशानी आप आशा रखुच आम भावु जो आम आंदोलन करूँ सारा समग्र बालेश्वर जिले में हूँ सुर बस्ता जलेश्वर समस्ते मिसी गोटे स्टेरिंग कमिटी हो बाबद गोटे दृढ़ प्रतिवाद करुच्छू जो वकिल प्रति जो दुर्व्यवहार वकिल प्रति सांबादिक प्रति विगत दिन आमर राउरकेलार गोटे मजिस्ट्रेट को उठाई नहीं मतलब दुर्व्यवहार करते थाना पीटते ये जो मात्राधिक कार्यक्रम पुलिस एटाक आम दृढ़ प्रतिवाद करुच्छे आगामी दिन में जदि यार किसी कार्यानुष्ठान नियंति सरकार विरुद्ध सस्पेंड करवा दृढ़ कार्यानुष्ठान ना गोटे दृष्टांतमूलक कार्यानुष्ठान ना से मैंने सचेतन होते ना। तो दिनकु दिन जो राज्य आईन श्रृंखला परिस्थिति बर्तमान विपर्यस्त हो पड़ी साधारण जनता पाखु सांबादिक पाखु आप वकिल मान पर्यंत पुलिस आक्रोश स्वीकार हो पड़ी या देखते कौन करें तो दृढ़ निंदा करूँ जदि जो मैंने इंटेलेक्चुअल मास हेले सांबादिक आमर वकिल भाई मैंने जदि तक यह आक्रमण कराने साधारण जनता सुरक्षा कौन तेणु ये जो घटना है आज आम जो आंदोलन समस्ते उल्लेखु सोर रे 4 तारीख दिन जुलाई 4 रे से नयापाली पुलिस एवं आमर सोर पुलिस गोटे बर्बरोचित भाव में हैक्स काटिकी तांको प्रेमिसेस भितर पशिकी से वकिल को एवं तांको पुओं को बाड़ेले एवं तांको नहीं आसिले थाना रे आणिकी थाना रे भी बाड़ेले एवं से सेंसलेस होगले तापर घटना कौन ना तांकर किसी संप्रति नहीं सी केवल गोटे भड़ा नहीं से रही थे से बारंबार कहते मुझे वकिल मुझे भड़ा नहीं रही अन्य भड़ाटिया भड़ा नहीं रही सी किसी शुणिले तू कौन वकिल भुजाखिया वकिल चणाखिया वकिल तुमर कौन औकात अच्छी तुम कौन करमें जाओ कटक आम तुमको देखने यू तागिद कले अटक रखिले सोर बार एसोसिएशन लु मेम्बर मैंने आसी से आसिक जो कहले वकिल दोष कौन से आप कहे आम फरीजु जदि से आई आई सी कहे मुझे जानी मु कौन घटना बुझुच्छे मुझे विषय किसी जाणी ना तेणु गोटे आई आई सी सी जानवे नहीं कि पुलिस जाइया कांड करेंगे सैटा के संभव नुहे तेणु सी जाशु ये वकिल बोली जाणी अत्याचार कर बाबद सोर वकिल संघ सी कार्यबंद आंदोलन बालेश्वर जिला वकिल संघ अन्यान्य बालेश्वर जिलार सब वकिल संघ को डाकि आम मैंने जाइलु से बसिकी डिस्कसन लापर गोटे कोर कमिटी होता ए बाबद हाइकोर्ट बार एसोसिएशन को जलईलु हाइकोर्ट बार एसोसिएशन ए बाबद डीजी आईजी एवं ह्यूमन राइट्स समस्त को इंटिमेट करापर्यंत तो कौन सी आखिदृशिया पदक्षेप ग्रहण कराए तेणु आम मान दाबी से जो पुलिस मैंने दुर्व्यवहार करते कठोर कार्यानुष्ठान होगा दरकार से बहिष्कार करने दरकार और आईनगत पदक्षेप जपर्यंत नियाई से पर्यंत आम ये आंदोलन जारी रखु। तो शुणुले जो दिनक दिन पुलिस ओडिशा पुलिस जो दुर्व्यवहार जनसाधारण पाखु आरंभ कर सांबादिक हूँ बा वकिल संघ हूँ जो आक्रमण कर तार प्रतिवाद आज जो सरर जो वकिल अच्छा दुर्व्यवहार कर तार प्रतिवाद आज नीलगिरी वकिल संघ पर कार्य बंद आंदोलन कराई कि दाबी रखते जो पुलिस दुर्व्यवहार कर बहिष्कार से दाबी करते नीलगिरी प्रियनाथ बेहरा अर्गस न्यूज़।